फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। और बताइए कैसे हैं आप लोग। आई होप आप लोग अच्छे होंगे और मैं भी बहुत अच्छी हूँ। तो फ्रेंड, आज मैं फिर से आई हूँ आप सबसे मिलने एक नए वीडियो नए चैलेंज के साथ। तो बने रहिएगा पूरे वीडियो में और एंजॉय कीजिएगा। आई होप अच्छा लगेगा। तो फ्रेंड, मैंने एक स्नीजिंग चैलेंज लिया था, स्नीजिंग का वीडियो बनाया था। तो उसे बहुत प्यार दिया आप लोगों ने, बहुत ही अच्छा रिस्पांस दिया। तो बहुत सारे रिक्वेस्ट आए थे कि दो पार्ट 2 बनाइए, स्नीजिंग चैलेंज का पार्ट 2 बनाइए। तो मैं वही सोच रही थी बनाने का। तो आज फाइनली आज रेडी हो गई हूँ बनाने के लिए। तो आई होप अच्छा लगेगा, एंजॉय कीजिएगा फ्रेंड स्नीजिंग चैलेंज। तो आज मैं दो चीज़ों से करने वाली हूँ, दो अलग चीज़ों से। देखती हूँ हो पाता है कि नहीं। तो ये देखिए, ये है घास का तिनका। ये देखिए, ये मैंने अपने गमले में लगा के रखा है। ये पूजा में काम आता है, गणपति जी को चढ़ाया जाता है। दुर्वा घास है ये। तो इसे मैंने अच्छे से धो के ले लिया है। और ये है एक फेदर। और इससे भी मैं करके दिखाऊंगी, देखती हूँ होता है कि नहीं। बचपन में हम लोग कभी ट्राई करते थे तो होती थी, गुदगुदी होती थी। तो आई थिंक स्नीजिंग भी होना चाहिए, छींक भी आनी चाहिए। तो देखती हूँ क्या होता है फ्रेंड। तो एंजॉय कीजिएगा इस वीडियो को भी, और इस वीडियो को उतना ही प्यार दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं ज़्यादा बातें ना करते हुए। और एक है कि तो चाहिए ही अगर छींक आ गई तो, नहीं आई तो देखती हूँ क्या होता है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो चलिए फ्रेंड, पहले इसी से शुरुआत करती हूँ मैं, ये घास का तिनका से। देखती हूँ कुछ नया करने का कोशिश है, देखती हूँ होता है कि नहीं। तो शुरू करते हैं। मुझे तो अजीब लग रहा है बहुत, पता नहीं क्या होगा। ओह, बहुत ही टफ होता है। छींक तो आ गई फ्रेंड। बहुत सुरसुरी हो रही थी घास से। ये देखिए, एक छींक तो आ गई है। अभी मैं दूसरे तिन के लिए हूँ, मैं दूसरा तिन का यूज कर रही हूँ मैं। अभी मैं इस नोज में डाल के देखती हूँ होता है कि नहीं। अभी तक सुरसुरी हो रही है इस नाक में तो। ओह, तो बहुत अजीब लग रहा है। नहीं हो रहा है। देखती हूँ मैं दूसरे तिनके से यूज करके। मैंने बहुत सारा रखा हुआ है। देखती हूँ, एक बार फिर से ट्राई करती हूँ। आंखों से आंसू आ गए। नहीं हो रहा है। इस नोज में करके देखती हूँ। ट्राई करती हूँ। अभी मैं फेदर से यूज करके देखती हूँ।
तो फ्रेंड अभी मैं इस फेदर से यूज करके देखती हूँ होता है कि नहीं। तो देखते हैं, चलिए देखते हैं। नहीं हो रहा फ्रेंड। तो मैं एक बार फिर से इसी घास से देखती हूँ, ट्राई करके देखती हूँ होता है कि नहीं। फेदर से तो नहीं हो रहा है, बहुत ही अजीब लग रहा है। चलिए इसी से ट्राई करती हूँ एक बार और। हाँ हाँ। आंखों से पानी भी आ जाते हैं। तो इससे ज़्यादा और नहीं चीख सकती हूँ मैं। तो फ्रेंड कैसा लगा आपको ये वीडियो, प्लीज़ ज़रूर बताइएगा। अगर आपको ये वीडियो